Hello everyone, welcome to our channel Geo for Geography and myself Akshay Guru. So today I am here with one of the most important topic, I would say, of urban planning. In fact, many times urban planner, you know, they uses this particular urban area as a tool for urbanization, as a tool for urban planning, yeah, urbanization. See, now the world is getting highly urbanized, you know, and same is the case for India. Now you will find in such a case jahan pe mega cities are what under having very severe stress of population influx, immigration. In that condition, it is very difficult actually for that mega city and region to accommodate every individual, or I would say population, that is, you know, entering into the region. Because when population enters, you know, it's not only individual, it equally enters, you know, its needs, demands and rights as well. So agar urban areas mein jab jaoge, to you have to fulfill those, you know, requirements of that individual as well. So the process of urbanization is itself a huge huge resource demanding process in itself, है ना? तो अब इस केस में see what, क्योंकि एक जो concept है that over urbanization of mega city, जैसे कि इंडिया में अगर आप देखोगे, you will find 40% of urban population rather lies in mega cities only, है ना? Urban population in mega cities only. तो देखो इस केस में क्या होगा, that it becomes very difficult for like urban planner or like that particular city even just to accommodate every population that in that enters in. तो ऐसे केस में now we should have some means of decentralization. मतलब आपको decentralization आपने पॉलिटी में पढ़ा होगा, है ना? Decentralization process जैसे ग्राम पंचायत है या district पंचायत है या और भी जो bodies जो हमने बनाया. अब decentralization is not only the process that you will find in polity, that is process rather equally applicable in the geography, human geography, urban settlements. See कैसे. अब before going into that concept of satellite towns or satellite city, what we guys should first, you know, just revise. I know you guys are pretty much aware about ki ye concept kya hai, but phir bhi you should revise, you know, the concept of satellite first. Because satellite matlab kya hai, ek aisi body that is rather dependent on, or that is not dependent but at least connected with the core body, that planet maybe kuch aur bhi body ho sakti hai, that and having some kind of connect or bond between them, है ना? That it orbits around the planet like in the celestial case या universe में, and that is much more connected with the core planet. अब बस यही concept है, जबकि except revolution you will find physical revolution, I would say rather, see you will find कि this can be applicable for the urbanization where this core planet is like mega city and this planet is like a satellite town, जिसको पहले यूरोप में garden cities भी बोला करते थे, ठीक है? Satellite town, तो garden cities भी बोला करते थे. Now see what exactly, अब जैसे ये satellite जो है that is connected with the planet by means of gravitational pull of attraction, right? Centripetal and centrifugal force. Equally you will find, see this mega city holds its leverage, yeah, holds its force on this satellite town or this town just to remain connected with it. Ab fir ye satellite town kaise relief hai for the mega cities, how it provides, you know, the relief for the mega cities, it's simply just like the population that is trying to enter over into the mega cities is rather, you know, is having another option that is being made available by means of this satellite town. Yes, कि जैसे ये एक्ट कर रहा है काउंटर मैग्नेट जैसा कुछ एंड तक, दो नॉट फुल्ली बट टू सम एक्सटेंड यू विल फाइंड इट इज एक्टिंग एज ए काउंटर मैग्नेट ऑन दिस काउंट, कि जो पॉपुलेशन मेगा सिटीज में ओवर कंसंट्रेटेड हो रही है, दिल्ली, मुंबई, टोक्यो, न्यूयॉर्क एंड दैट रीजन, ऐसे केस में हमको क्या करना है, इनके कुछ पैरेलल सिटीज डेवलप करने, सैटेलाइट टाउन्स वेयर इन यू विल फाइंड दे आर सेपरेटेड बाय सम डिस्टेंस
Absolutely. So this centers now should create, at least provide one other option for the potential migrant, that is who is intended to migrate to the mega city, rather prefer to migrate to that satellite town itself. तो देखो कंसेप्ट क्या है सैटेलाइट. आई होप ये कंसेप्ट आपको इस एक्सप्लेनेशन से या इस सैटेलाइट और प्लैनेट के एनालॉजी से क्लियर हो चुकी होगी, है ना. फिर भी देखो, द सैटेलाइट टाउन सिंपली आफ्टर द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर गार्डन सिटीज. गार्डन सिटीज मतलब ये जो आउटर पेरिफेरी में जो सिटीज हुआ करते थे, ठीक है. सो दिस आउटर पेरिफेरी की जो सिटीज थे, गार्डन सिटीज अगेन एस्टैब्लिश फॉर द पर्पज ऑफ यू नो एनवायरमेंटल वॉट एस्थेटिक इंपॉर्टेंस एज वेल, जिसको डॉर्मिटरी टाउन्स भी बोला करते थे राइट इन लेटर पार्ट एज वेल. डॉर्मिटरी टाउन इट मीन्स कि यहाँ पे रेसिडेंशियल हाउसिंग्स थे या टूरिस्ट जो विजिटिंग थी वो जनरली यहाँ पे ज्यादा थी, राइट. सो डॉर्मिटरी टाउन्स, दिस गार्डन सिटीज वेर लेटर टर्म्ड एज द सैटेलाइट टाउन्स बिकॉज द ह्यूज इंडस्ट्रियल डिमांड लेड टू द डेवलपमेंट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स इन द गार्डन सिटीज ऑल्सो, है ना. कि क्या हुआ, इस गार्डन सिटीज में अब इंडस्ट्रियल डिमांड्स की वजह से न्यू इंडस्ट्रीज हैज स्टार्टेड टू डेवलप. And this industrial region now is very much integrated with the core city of that particular region, है ना. जो core city थी, core urban system है, उसी का ये part था. And that is how later it revolves as everything of this garden city, everything of this new industrial region is dependent on or inherently connected with the core city. तो ये part बन गया satellite town later, that connected with the satellite town. देखो, they were also called as dormitory towns, as I already mentioned, because they also served for the residential purposes as well. Then, satellite towns is defined as the urban center, which is functionally integrated, right? See, the word is functionally integrated. कि इसका functionally integration है with mega city and is located on the major transportation line connecting the city, and it serves as the secondary settlement to the city as well. It serves as a secondary settlement to the city. Yeah. So the one who is trying to settle over in the mega city should look for the secondary settlement itself. Like eventually the satellite towns became a part of the urban agglomeration. Kya hoga? Fir dheere dheere city ka expand yahan pe bhi hoga, under urban shadow bhi aayega ya major influence mein aayega, aur ye phir urban conurbation ka ya agglomeration ka part ban jayega. Theek hai? So that part of the urban agglomeration and later into the town cities. So this explanation, garden city, dormitory towns, right, then satellite towns or functional integration, you guys must be now pretty much clear. Dekho, ab jaise जनरली क्या होता है, मेट्रो सिटी और लाइक मेगा सिटीज हैविंग दिस मच ऑफ लाइक एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस एंड अगेन अंडर लाइक इट्स हैविंग इट्स स्प्रेड. अब सी व्हाट हैपन कि बिकॉज मेगा सिटी हैज लिमिटेशन दैट इट कैनॉट स्ट्रेच ओवर स्ट्रेच इट्सेल्फ बियॉन्ड ए पर्टिकुलर फिजिकल लिमिट. सी प्रिजनर्स ऑफ ज्योग्राफी राइट, बिकॉज वी आर लाइक अकॉर्डिंग टू द टीम मार्शल दैट आर ह्यूमन डेवलपमेंट द कल्चरल डेवलपमेंट एंड सो फॉर द अर्बनाइजेशन इज एक्चुअली लिमिटेड बाय मीन्स ऑफ द ज्योग्राफिकल फैक्टर्स. अब यहां पर भी क्या है, यहां पे कुछ फिजिकल बैरियर्स आएंगे. फिजिकल बैरियर्स आर देयर नेसेसरीली फिजिकल बैरियर्स. लाइक फॉर एग्जांपल देखो, जैसे क्या है, सिटी के इस एंड पे यू विल फाइंड देयर इज लाइक ए माउंटेन दैट इज लाइंग देयर, क्योंकि ऑब्वियस है माउंटेन्स को ब्रेक करना और डेवलप करना दैट इज अ डॉन्टिंग टास्क इन इटसेल्फ. तो इट टेक्स सम यू नो इट हैज इट्स ओन फिजिकल लिमिटेशंस. नाउ मे बी ऑन द अदर एंड ये हो सकता है कि ये हो सकती है रिवर, है ना. यहां पे फिर और भी कोई एक फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शन है, उसको लेक ले लो, रिवर ले लो, डेजर्ट ले लो, वॉट एवर दैट यू कंसिडर इट एज. सो क्या होगा, अब यू विल फाइंड के ये जो फिजिकल बैरियर है दे आर नाउ हैविंग लिमिटेशंस ऑन द सिटीज फिजिकल एक्सपेंशन, राइट. बट सिटी कैन हैव इट्स इन्फ्लुएंस इवन इन द मॉडर्न टाइम्स नाउ, क्योंकि जो पॉपुलेशन इन्फ्लक्स बढ़ रहा है, कैन हैव इट्स इंपैक्ट ओवर सी बियॉन्ड द फिजिकल बैरियर्स एज वेल. अब क्या होगा, सिटी के इन्फ्लुएंस से यू विल फाइंड ए न्यू टाउन, जो ऑलरेडी विलेज या हैमलेट्स हो सकता है, अब टाउन डेवलप्ड हो रहा है जो सिटी में और ज्यादा डिपेंडेंट होगा. सो यू विल फाइंड आर गेटिंग डेवलप्ड इन एंड अराउंड दिस सिटी, राइट. एंड दैट इज हाउ ये सैटेलाइट टाउन्स दे आर मच इंटीग्रेटेड विद द सिटी. देखो यहां से डेली कम्यूटिंग एक्टिविटी होगी फ्रॉम सैटेलाइट टाउन टू दी
main city itself. Many, in fact, this satellite towns and citizens, they feel that they are the citizens of this mega city, though they are not. That mega city में ये होगा कि उसकी अपनी एक corporate, governance structure होगा, अपने resource होंगे, अपने tax collection means होंगे. This native citizen of the satellite town is not, they are not paying any kind of tax to the main city. राइट सिर्फ ये डेली कम्यूट कर रहे हैं फिर से यहाँ पे आ रहे हैं राइट बट दे स्टिल फील दैट येस वी आर द सिटीजन ऑफ दिस मेगा सिटी. जैसे फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं हम दिल्ली. देखो दिल्ली में क्या केस है दैट दिल्ली इज लाइक कि यहाँ पे दिस इज वॉट इफ लाइक रिवर वाला बैरियर अगर हम माने फॉर एग्जाम्पल दिस इज यमुना रिवर राइट यमुना तो यमुना के बाद जो आएगा गाजियाबाद है ना गाजियाबाद वैशाली इस वाला रीजन और ये मान लो नोएडा है ठीक है नोएडा दैट लाइज फर्दर यमुना पार वाला रीजन. यू विल फाइंड कि यहाँ से डेली कम्यूटिंग एक्टिविटीज होगी फ्रॉम गाजियाबाद फ्रॉम वैशाली फ्रॉम नोएडा ग्रेटर नोएडा दैट रीजन टू द दिल्ली. हाउएवर द थिंग इज कि दे आर नॉट ट्रू सिटीजन ऑफ द दिल्ली इटसेल्फ दे आर अगेन पेइंग टैक्स टू द नोएडा अथॉरिटी टू द गाजियाबाद अथॉरिटी राइट नॉट टू द दिल्ली वॉट म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन डायरेक्टली. सो दिस फील दैट कि यस दे आर सिटीजन ऑफ दिस सिटी बट दे आर नॉट पेइंग एनी बाय एनी मीन्स ऑफ टैक्स एंड दे आर हैविंग ए सेपरेट एग्जिस्टेंस ऑफ देयर बट इतना डिपेंडेंस है इस सिटी का ऑन दिस पर्टिकुलर सिटी राइट. नोएडा इज एनी वे आई टी सिटी है गाजियाबाद में भी आप इंडस्ट्रियल सिटीज देख सकते हो राइट तो इंडस्ट्रीज तो यहां से क्या हो गया दिस सिटी फाइंड्स ए कनेक्ट विद द मेजर सिटी इट्सेल्फ. तो गुरुग्राम एक है ना नोएडा है गाजियाबाद है दिज आर दी मेरठ है दिज आर दी सैटेलाइट टाउन्स ऑफ दी दिल्ली एज ए लार्जेस्ट कनर्वेशन. देन सी व्हाट इज द पर्पस ऑफ सैटेलाइट टाउन्स. देखो पर्पस क्योंकि बीइंग एन अर्बन प्लानर यू नो व्हेन यू विल बी डूइंग लाइक योर ज्योग्राफी नेट सेट कर रहे हो या उसकी बात कर रहे हो या यूपीएससी प्रिपेयर कर रहे हो है ना तो ईदर ऑफ द केस यू विल फाइंड कि क्या होगा यू विल बी पोस्टेड यू नो लाइक देयर एंड यू हैव टू यूज दिस नॉलेज अगेन फॉर द पर्पस ऑफ अर्बनाइजेशन एंड प्लानिंग अर्बन प्लानिंग जिसको बोलेंगे हम. देखो द पर्पस ऑफ सैटेलाइट टाउन्स इज वॉट हेल्प इन डीकंजेशन ऑफ सिटी कि ये जो सिटी चल रही है ये सिटी है मेगा सिटी उसको हमको डीकंजेस्ट करना है ओवर पॉपुलेशन जैसे मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया था. सेकेंड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स विच आर मोर लेबर इंटेंसिव एंड पोल्यूटिंग आर शिफ्टेड टू दी सैटेलाइट टाउन्स. ऑब्वियस सा केस है कि मेगा सिटीज में अब कैपेसिटी नहीं है नाउ दे आर लुकिंग फॉर कि इसको कहीं और रिलोकेट कर दे जिससे मेन सिटी पे बर्डन कम हो राइट. सो दैट इज अगेन अ केस. देन द फंक्शनल इंटीग्रेशन विद द मेन सिटी इट इज एब्सोल्युटली हैविंग ए फंक्शनल कनेक्ट इंटीग्रेशन विद द मेजर सिटी डेवलप्स इंस्टीट्यूशनल एरिया ड्यू टू लो कॉस्ट ऑफ लैंड या कॉस्ट ऑफ लैंड इज कंपेरेटिवली लेस एंड दैट मेक्स दिस सिटी रादर यू नो डिपेंडेंट ऑन द सैटेलाइट टाउन. अब इसके एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास या देर आर मेनी एग्जाम्पल्स. जैसे फॉर एग्जाम्पल मुंबई के लिए अगर देखोगे मुंबई वर्ल्ड मैं इंडिया पे फोकस कर रहा हूँ मेनली तो मुंबई के लिए देखोगे तो नवी मुंबई पुणे नासिक दिस आर काइंड ऑफ ए सैटेलाइट टाउन्स ऑफ दिस पर्टिकुलर सिटी. जैसे मुंबई के लिए देखोगे तो फिजिकल बैरियर इज लाइक सह्याद्री दिस इज मुंबई इट इज आईलैंड इन इट्सेल्फ तो ये भी एक फिजिकल बैरियर ही है. अपार्ट फ्रॉम दिस देर इज वेस्टर्न घाट्स और फिर यहाँ पे आएगा पुणे वाला पार्ट यहाँ पर आएगा नासिक वाला पार्ट. दिस आर एनी वे दी लाइक ए गोल्डन ट्रायंगल इन दी वेस्टर्न इंडिया तो ये भी है. अपार्ट फ्रॉम दिस यू विल फाइंड कोलकाता. देखो कोलकाता का है कल्याणपुर. दिल्ली के लिए केस देखो तो फरीदाबाद नोएडा गाजियाबाद गुड़गांव दिस आर ऑल द एग्जांपल्स ऑफ द सैटेलाइट टाउन्स ऑफ दिल्ली राइट. तो आपको ये एग्जांपल्स याद होने चाहिए व्हेन यू विल बी राइटिंग यू नो आंसर. सो यू नीड टू ड्रॉ दैट मैप ऑफ द रिस्पेक्टिव सिटी और उसके सैटेलाइट टाउन्स क्योंकि सैटेलाइट टाउन्स बिलीव मी इज अगेन दैट फिजिकली सेपरेटेड सेटलमेंट और टाउन दैट मेक्स यू नो ए वेरी डिफरेंट काइंड ऑफ सेटलमेंट दो इंटीग्रेटेड ही होगा. अब देखो ये है मेन सिटी है ना या मेगा सिटी. It is necessary that the satellite town should be separated by some distance from the city. ऐसे नहीं होगा कि इमीडिएट कनेक्टिंग द मेट्रो सिटी लाइक ये वाला सैटेलाइट टाउन हो गया ये वाला हो गया ये नो नो सैटेलाइट टाउन मस्ट बी सेपरेटेड बाय सम डिस्टेंस सेपरेटेड बाय ए फिजिकल बैरियर अगेन विथ से फ्रॉम द मेगा सिटी इटसेल्फ. अगर ये चीज नहीं वैसे होगी तो सैटेलाइट टाउन ये
फिर रादर इट बिकम्स अ पार्ट ऑफ द मेगा सिटी इटसेल्फ, क्योंकि सिटी विल सैलो द डेवलपिंग टाउन यू नो इन फ्यू ईयर्स इटसेल्फ. तो ये सैटेलाइट टाउन नहीं होगा. एंड डू रिमेंबर दैट सैटेलाइट टाउन मस्ट बी फिजिकली सेपरेटेड एंड पॉसिबली बाय फिजिकल बैरियर्स. तो ये होना चाहिए वहां पे. दिस इज अगेन दैट पॉइंट. नाउ अगेन द क्वेश्चन, कैन यू गेस द रीजंस फॉर कि सैटेलाइट टाउन्स क्यों बनते जा रहे हैं या हम कि इसको क्यों प्रिफरेंस भी दे रहे हैं, राइट? सो देखो इस पर थोड़ा सा लॉजिकल सोचना होगा. जस्ट हैव यू कैन पॉज द वीडियो एंड थिंक फॉर वन मिनट कि ये क्यों ऐसे हो रहा है कि सैटेलाइट टाउन्स जो है, ये जो भी हमने टाउन्स देखे हैं, ये क्यों नंबर और क्वांटिटीज में ग्रो कर रहे हैं. यू नो यू कैन पॉज एंड यू कैन थिंक ओवर ऑन दिस एनालिटिकल पॉइंट, क्योंकि एग्जाम में जब आंसर करोगे आपको कुछ सोचनी पड़ेगी चीजें. नाउ सी क्या रीजंस है. जैसे रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ द मदर सिटी है ना, मेगा सिटीज की इतनी रैपिड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन है दैट इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर दैट मेगा सिटी टू एंश्योर और टू एंश्योर द सर्वाइवल ऑफ एवरी इन्फ्लक्स ऑफ पॉपुलेशन. जैसे सेम मेगा सिटीज है फिर हैदराबाद या चेन्नई या कोलकाता या टोक्यो एंड ऑल दोज, यू विल फाइंड दे आर ऑल गोइंग थ्रू ए सीवियर स्ट्रेस. देन फंक्शनल स्पेशलाइजेशन दैट दे आर लुकिंग फॉर, गाजियाबाद या अगेन स्पेशलाइज इन इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग वाला केस है, या आईटी इंडस्ट्री इन गुड़गांव है ना, गुरुग्राम. तो ये क्या है, नोएडा में भी यू विल फाइंड आईटी इंडस्ट्री. सो व्हाट यू नो दैट दिस ऑल थिंग्स, दिस एवरीथिंग रादर डिफाइंस दैट द फंक्शनल स्पेशलाइजेशन इक्वली प्रमोट्स दिस सैटेलाइट टाउन्स एंड डेवलपमेंट. डेवलपमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट या ट्रांसपोर्टेशन लाइन देयर, एनवायरमेंटल फैक्टर्स दोज देन वर्क इन, implementation of urban planning principles, implementation of urban planning principles that कि ये जो urban planning के जो principles है, as I told you कि क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि urban planning भी करनी है हमको. So for that matter and nearby villages developing into satellite towns, their own potential for the growth, all these factors prompts the development of सैटेलाइट टाउन्स. आई होप यू गाइज आर गेटिंग दिस थिंग. अब देखो, अब ये तो केस है कि सैटेलाइट टाउन्स बन तो रहे हैं और बहुत बनते जा रहे हैं, कम एज नंबर ऑफ मेगा सिटीज आर इंक्रीजिंग यू विल फाइंड सो इज द केस फॉर सैटेलाइट टाउन्स. नाउ बट ये सैटेलाइट टाउन्स के प्रॉब्लम्स क्या है, देन हमने ये भी देखी, देखो कंसेप्ट क्या है, किससे रिलेट कर रही है, डेफिनेशंस एज वेल, वी हैव सीन द एग्जांपल्स एज वेल, वी हैव सीन द रीजंस फॉर दिस डेवलपमेंट. नाउ द केस इज व्हाट आर द प्रॉब्लम्स ऑफ दिस सैटेलाइट टाउन्स देन, राइट? क्या प्रॉब्लम्स क्या है, यू विल फाइंड मेन क्राइम रिलेटेड एक्टिविटीज. सी इट जस्ट बिकॉज दे आर फिजिकली सेपरेटेड बाय, तो मेनी टाइम्स व्हाट हैपन कि ज्यूरिडिक्शन चेंज हो जाते हैं ना. तो ज्यूरिडिक्शन चेंज होगा तो ऐसे केस में जो क्रिमिनल एंड क्राइम सोशल व्हाट अनरेस्टिंग एलिमेंट्स है, राइट? सो व्हाट दे विल use this opportunity for their own or committing a crime, right? अब दिल्ली का तो केस और भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है. द रीजन बींग क्योंकि दिल्ली की जो ये सैटेलाइट टाउन है ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में लोकेटेड है, नोएडा यूपी, गाजियाबाद यूपी, गुरुग्राम हरियाणा है ना. तो क्या है ना, यू विल फाइंड कि ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में लोकेटेड है. तब उसमें इफ समवन कमिट्स अ क्राइम इन दैट पर्टिकुलर सैटेलाइट टाउन एंड मे बी मूव इन अनदर सैटेलाइट टाउन या रीजन, जो कि कनेक्टिविटी तो वैसे भी है, सो यू विल फाइंड इट बिकम कंपेरेटिवली डिफिकल्ट फॉर दैट इंडिविजुअल अगेन टू क्लेम अंडर अगेन टू पनिश अंडर यू नो स्पेसिफिक लॉस, क्योंकि फिर स्टेट टू स्टेट लॉस चेंज होगी, दैट लीड्स टू ए कॉम्प्लेक्सिटी आल्सो. देन वैंडालिज्म, ये वाला भी प्रॉब्लम होगा क्योंकि इसी पे यहां पे क्योंकि ओवर पॉपुलेशन एंड ऑल दोस थिंग्स, स्लम्स एंड स्क्वाटर सेटलमेंट्स ये भी डेवलप्ड होना है, बिकॉज दिस सैटेलाइट टाउन्स आर समहाउ द रिजल्ट ऑफ अननेसेसिटी एंड इट मे देन लीड टू से ए कॉन्सिक्वेंशियल प्रॉब्लम. सो दिस वन, लैक ऑफ बेसिक सपोर्ट, यहां पे फिर बेसिक सपोर्ट्स नहीं होगा क्योंकि पॉसिबली अनप्लान्ड भी हो गए. लैक ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज एंड एम्प्लॉयमेंट जनरेशन दैट इक्वली ऑब्जर्व्स एंड पुअर कनेक्टिविटी टू द मेट्रो सिटी दैट इज इक्वली ए प्रॉब्लम. सो गाइज, solution for this matter then that lies in that we have to promote the satellite town development, no doubt, क्योंकि हमको centralized development नहीं करनी है, हमको decentralized way से development करनी है. So satellite towns are actually the tools for this matter. But equally we have to have a proper plan of this. Unplanned way से अगर satellite towns बनाओगे तो same problem को हम सिर्फ shift कर रहे हैं, we are not solving the problem. So we have to plan satellite towns so systematically considering overall geography, overall culture, overall you know demand of the city. Then equally some basic infrastructure we have to provide over there and which ensures you know the development, the rightful development of these satellite towns. Because I believe like
राइट टू ए सिटी इज वेल दैट वे. अगर अगर आप बिहेवियरिज्म में देखोगे ज्योग्राफी के कंसेप्ट में राइट, तो वहाँ पे आपको या इवन क्रिटिकल रिवोल्यूशन में वहाँ पे देखोगे तो यू विल फाइंड देर इज द राइट टू सिटी इज इक्वली अ राइट एंड वी हैव टू रिकोगनाइज दिस थिंग. राइट टू सिटी में फिर सारी कुछ चीज़ें आपकी इंक्लूड हो जाएगी. सो यू शैल प्लान द सैटेलाइट टाउन्स इन सच अ वे कि ये कुछ एक यू नो सस्टेनेबल डेवलपमेंट दैट वुड बी प्रमोटेड. सो आई होप यू गाइज आर नाउ हैविंग प्रीटी मच क्लियर आइडिया अबाउट दिस वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ऑफ सैटेलाइट टाउन. आपको ये वेरियस एग्जामिनेशन में भी हेल्प करेगी. यूपीएससी में तो फॉर श्योर आपको इस पर नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्योग्राफी ऑप्शनल में देखने मिलेंगे. सो यस, दिस इज ऑल अबाउट फॉर टुडे. आई होप यू एंजॉयड दिस वॉचिंग. इफ यू रियली लाइक इट सो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट एज वेल ऑन दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू गाइज एंड हैव अ गुड टाइम.